जी अस्सलाम वालेकुम। लो दोस्तों, माशाल्लाह से 3 पीस सियालकोटियों का शौक करवा रहे हैं आपको। शौक आप कर लें। आंखों का पार पल्ले का भी मैं आप भाइयों को शौक करवाता हूँ, मज़ा आएगा। लाजवाब पीस है। वीडियो को लाइक शेयर फॉलो ज़रूर करना है। 3 पीस सियालकोटी, ठीक है जी। जी ब्रदर, ये आँख का शौक करें, ये आँख का शौक करें आप, ठीक है जी। चेक करें कैसी आउट क्लास स्टैंडर्ड की इसकी आँख है। और मेरे भाई मैं पर दिखाता हूँ भाइयों को, माशाल्लाह से पर देखें आप, है आउट क्लास पल्ले, ज़बरदस्त चीज़ है माशाल्लाह से। ये नर है, ये दुम है और ये पंजे। और मैं दूसरे पीस का शौक करवाता हूँ भाइयों को। जी ब्रदर, ये आँख का शौक करें आप, ठीक है जी। ये देखें। और मेरे भाई ये पर देखें माशाल्लाह से, देख रहे हैं कैसा स्टैंडर्ड का पल्ला है। और ये दुम, ये पंजे। मैं तीसरे पीस का भी जी ब्रदर, ये शौक करें ज़रा आँख का। और मेरे भाई ये पर देखें, पल्ले इनके लाजवाब, अल्लाह के हुक्म से ब्रांड पल्ले हैं। जी ब्रदर, ये शौक करें ज़रा, शौक करें आप, ठीक है जी। जिस भाई की समझ में आए मेरे साथ रब्ता कर ले। लोकेशन लाहौर शहर कारगोवाल पाकिस्तान।